मोस्ट वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अष्टांग हेल्थ केयर। चिकित्सक सुरेंद्र कुमार मौर्य के साथ आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं श्वसन तंत्र के रोग खांसी के विषय में। तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। बगैर वक्त जाया किए आज हम शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, अचानक तीव्रता से खांसी की आवाज, बार बार खांसी होने से छाती में दर्द, कफ तथा बलगम का निकलना, सूखी खांसी में कफ नहीं आता है, बेचैनी, अनिद्रा आदि लक्षण दिखते हैं। श्वसन तंत्र के रोगों में यह सबसे अधिक पाए जाने वाला लक्षण है। खांसी श्वसन स्थान में क्षोभ, इरिटेशन होने पर या उसमें कोई रोग होने से होती है। यह अपने आप में कोई रोग नहीं है, अपितु होने वाले रोग का लक्षण है। खांसी यूं तो एक साधारण समस्या है, पर इसे रोग की जड़ माना गया है। अधिकतर वयस्क व्यक्तियों में खांसी की उत्पत्ति अन्य रोगों के कारण होती है, लेकिन प्रौढ़ावस्था में कभी कभी स्त्री पुरुष खांसते खांसते सारी रात गुजार देते हैं। खांसी का आरंभ सर्दी लगने से होता है। पहले जुकाम होता है और फिर खांसी आने लगती है। धीरे धीरे खांसी का प्रकोप बहुत बढ़ जाता है। नींद खुलते ही या भोजन के बाद बिस्तर पर लेटते ही खांसी का दौरा प्रारंभ होता है। बहुत देर तक खांसी उठने के बाद बलगम निकलने पर ही यह कुछ कम होती है। खांसी का दौरा पड़ने से पहले गले में खारिश होती है, तब खांसी आरंभ हो जाती है। बहुत कष्टदायक खांसी होती है। चेहरा लाल या नीला, आधे आंखें उभरी हुई, खांसते खांसते कै आ जाती है। रात को रोग का वेग अधिक होता है, यानी रात में खांसी आने का प्रकोप अधिक होता है। रोगी उठकर बैठ जाता है। यह 4 से 6 सप्ताह और कभी कभी 2 से 3 मास तक भी रहता है। किसी रोगी को ठंडे वातावरण में जाने से खांसी का प्रकोप बढ़ता है, तो किसी का प्रकोप कम होता है। अनेक रोगियों को सुबह 4 से 5 बजे के समीप नींद खुलने पर अधिक खांसी आती है। क्षय रोग की खांसी भी बहुत देर तक चलती है। खांसी में अनेक रंगों का पतला गाढ़ा रेशेदार बलगम निकलता है। खांसी सदैव गले और फेफड़े के विकारों से उत्पन्न होती है। अचानक ठंड लगने, ठूस ठूस कर भोजन करने, गरिष्ठ भोजन करने, सेवन पानी में भीग जाने, असमय भोजन करने, बर्फ, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, ठंडी चीजों का सेवन, पानी में भीगने, कब्ज आदि के कारण होता है। याद रहे कि दोस्तों, यह सर्दी, निमोनिया, काली खांसी, टीबी दमा, ब्रोंकाइटिस, श्वास नली में सूजन, प्लूरिसी और यकृत की खराबी आदि रोगों में हुआ करती है। खांसी के लक्षण मुख्य रूप से 3 प्रकार के होते हैं। पहला है सूखी खांसी के रूप में। इस खांसी में बलगम नहीं निकलता है। बहुत ज्यादा खांसने पर थोड़ा सा ही बलगम निकल पाता है। इसी कारण रोगी की छाती में जकड़नपन महसूस होती है एवं बार बार थोड़े समय के लिए खांसी आती रहती है। छाती, गले व सिर में दर्द रहता है, जैसे कि शुष्क फुफ्फुस, सावरण शोथ। ड्राई प्लूरिसी में ऐसी खांसी दमा, निमोनिया, तपेदिक, ब्रोंकाइटिस और प्लूरिसी की प्रथम अवस्था में पाई जाती है। दूसरा है तर बलगम वाली खांसी। इस खांसी में बलगम जरा सा खांसने पर आराम से तथा अधिक मात्रा से में निकल जाता है। अधिक बलगम का निकलना अच्छा नहीं होता है। इसमें खांसी आने पर साथ में बलगम निकलता है, जैसे कि
ब्रोंकिएक्टेसिस में रोगी की छाती में दर्द नहीं होता पर सिर भारी रहता है। बलगम निकलने से रोगी को आराम मिलता है। ऐसी खांसी बढ़ी हुई ब्रोंकाइटिस श्वास नलिका प्रदाह तथा टीबी की निशानी होती है। तीसरा है दौरे के रूप में आने वाली खांसी। इसमें खांसी दौरे के रूप में आती है, जैसे कि हुपिंग कफ कुकुर खांसी में होता है। रोग की तीव्रता में दिन में 50 से 100 बार तक लगभग खांसी उठती है। दौरे की दशा में श्वास के साथ कुत्ते के भौंकने की आवाज निकलती है, जिसके कारण इसको कुत्ता खांसी भी कहते हैं। रोगग्रस्त बच्चों को स्वस्थ बच्चों में पृथक रखें, अन्यथा उनको भी छूत लग सकती है। इस रोग का कारण बैसिलस या हीमोफाइलस पार्टूसिस नामक सूक्ष्म कीटाणु है। हीमोफाइलस पार्टूसिस नामक सूक्ष्म कीटाणु है जो तो दोस्तों सर्दी जुकाम, धुआं या धूल का श्वास नली में जाने से बचना चाहिए। हद से ज्यादा व्यायाम नहीं करना चाहिए। रूखे खाद्य पदार्थों का ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। मल मूत्रादि के वेगों को नहीं रोकना चाहिए। फेफड़ों में सर्दी लगना एवं मौसम में बदलाव के कारण सर्दी होने की संभावना होती है। ईश्वर से हम प्रार्थना करते हैं कि आप और आपके परिवार को ईश्वर महफूज और खुशहाल रखें। जिंदगी रही तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नई सोच और कुछ नई खोज के साथ। नमस्कार। माई ग्रेट इंडिया, जय हिंद।